अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम ऑन माय चैनल क्रिएटिव वाइन्स। आप सबको खुशामदीद कहता हूँ। आज एक नए मौजू के साथ हाजिर हुआ हूँ आपके साथ। तो आज का हमारा मौजू है कि हाउ टू परचेज बेस्ट केज इन चीप प्राइस। हम सस्ता और अच्छा केज कहाँ से और कैसे ख़रीद सकते हैं, वो भी जो है बिल्कुल जैसे हमें अगर कॉकटेल के लिए चाहिए तो उसके हिसाब से सही हो, अगर हमें फिशर के लिए चाहिए तो उसके हिसाब से सही हो, अगर हमें बजीज के लिए चाहिए तो उसके हिसाब से सही हो। तो हम साइज़ पे भी बात करेंगे और जो है हम कैसे और कहाँ से ख़रीद सकते हैं इन चीज़ों पे भी बात करेंगे। तो डिटेल में इंशाल्लाह इस वीडियो में बात करेंगे। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आएगी। और एक गुजारिश करता चलूँ, जिन दोस्तों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ वो सब्सक्राइब कर लें, और जो लोग मेरी वीडियोस को पसंद करते हैं तो वो काइंडली वीडियो पे लाइक और शेयर किया करें ताकि मेरी भी हौसला अफजाई हो। तो दोस्तों शुरू करते हैं। अब अगर हमें बजीज के लिए केज चाहिए तो 1.5 बाय 1.5 का गेज जो है बेस्ट साइज़ है। अगर आपके पास जगह की कमी है तो आप 1 बाय 1.5 का ऐसा केज ले सकते हैं, ठीक है। लेकिन ये केज ऐसा साइज़ में सिर्फ हो या कुछ उसकी और भी क्वालिटीज़ हो, इसी वजह से मैंने वीडियो बनाई है कि ताकि हर चीज़ डिटेल से बता सकूँ। अभी दोस्तों बहुत से दोस्त कहते हैं कि यार 12 पोर्शन मैंने केज लिया, ठीक है, लेकिन उसकी साइज़ जो है वो 12 बाय 18 से कम थी। वो कहलाता है जिसकी 12 बाय 18 से साइज़ कम हो, 12 बाय 15 हो या 11 बाय 15 हो, वो चोर साइज़ केज कहलाता है, ठीक है। अब वो दो क्वालिटीज़ में आता है। एक तो ये जैसे आप देख रहे हैं, ये यहाँ पे कॉलर आता है, ठीक है। जो कॉलर वाले केज होते हैं मैंने अक्सर देखा है, ख़ास करके हैदराबाद और कराची में, वो जो है अच्छे नहीं मिलते, बिल्कुल ही वो लो क्वालिटी में होते हैं। जैसे आप देख सकते हैं ये जो है ना, ये बगैर कॉलर के केज है, ये इसकी तार पे बना हुआ है, ये मोटी तार पे बना हुआ है, ठीक है। तो ये जो है इसकी मजबूती सही होती है। वो कॉलर का वाला केज जो होता है वो सिर्फ उसका जो है फ्रेम बना हुआ होता है और वो फिट किया हुआ होता है, तो वो केज मत ख़रीदें। अब हम बात करते हैं कि लवर्स के हवाले से। लवर्स के हवाले से भी अगर 1.5 बाय 1.5 का केज आप ख़रीदेंगे तो भी बेस्ट है। 8 पोर्शन वाला ख़रीद लें, 6 पोर्शन वाला या फिर 12 पोर्शन वाला, जो भी आपको अच्छा लगे, जो भी आप ख़रीदना चाहें, ठीक है। अब बात आ गई कि ख़रीदना कहाँ से चाहिए और कैसे चाहिए। अब दोस्तों जैसा कि मैंने पहले भी कहा हुआ है, इस हॉबी का जो सक्सेस का जो पॉइंट है ना, जो सक्सेस की पॉइंट है वो है सब्र। अगर हम सब्र नहीं करेंगे तो इस हॉबी में हमें कभी भी जो है कामयाबी नहीं होगी। तो पहली बात कि अगर आप सस्ता केज लेना चाहते हैं तो जाहिर सी बात है आपको यूज़ में ही केज लेना पड़ेगा, ठीक है। अब यूज़ में केज जो है वो आपको फेसबुक पे जो पेजेस हैं वहाँ से भी मिल सकता है, और अगर आपके करीब कोई अच्छी मार्केट है तो वहाँ से भी आपको मिल सकता है, या कोई आपको जानने वाला हो तो वहाँ से भी मिल सकता है। तो यूज़ में केज आप ख़रीदें जब यूँ समझ लें कि 12 पोर्शन वाला जो 5 स्टार का केज है, ये जैसे आप देख सकते हैं मेरा केज, ये 5 स्टार का केज है। ये 5 स्टार का जो केज है ये आप आसानी से जो है 3 से लेके 4,000 तक यूज़ में आप ख़रीद सकते हैं। आप देख सकते हैं मैंने दोनों केज ख़रीदे हुए हैं, दोनों ही एक जैसे हैं। और जो है मैंने अभी जो नया जो यूज़ में लिया है ये अभी तक मैंने 4,000 का ही लिया है हैदराबाद से, ठीक है। कोई दोस्त सेल कर रहा था तो उसी से ले लिया। जो मैंने पहले लिया था वो तकरीबन 5,000 में लिया था, क्योंकि वो बहुत ही यूँ समझ लें कि न्यू कंडीशन में था, तो इसी वजह से। वैसे ये नया केज जो है 8,000 तक मिल जाता है होलसेल मार्केट में, ठीक है। 8 से 8,500 में मिल जाता है आसानी से। तो आप सबसे पहले अगर केज ख़रीदना है आपको तो 1 महीना पहले दिन बनाएं, 1 महीना 10 दिन 15 दिन देखें, फिर जो आपको आइडियल बेस्ट केज लगे आप वही ख़रीदें। जो चीज़ आप रखना चाहते हैं उस हिसाब से, और देखें केज को जो है उसमें वज़न कितना है, उसी हिसाब से कीमत अदा करें। अगर कॉलर वाला केज है तो वो 2500 ज़्यादा से ज़्यादा, 12 पोर्शन वाला 2500 से 3,000। अगर बगैर कॉलर वाला केज है और अच्छी कंडीशन में है तो 3 से 4,000 5,000 तक भी आप ख़रीद लें तो कोई मसला नहीं है। तो उम्मीद करता हूँ ये मुख्तसर सी वीडियो इस मौजू पे पसंद आई होगी। आप सबको, जिन दोस्तों को पसंद आई हो वो काइंडली लाइक और शेयर करें, और जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया हुआ वो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पे क्लिक करें ताकि
मेरी वीडियो उन तक आसानी से पहुँचती रहे। मुझे दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।